दिस फेस्टिवल सीजन हम लेके आए हैं परफेक्ट इवनिंग स्नैक ऑप्शन फॉर यू। कुछ स्पाइसी और यमी क्रिस्पी चिली बेबी कॉर्न। दिवाली की मिठास सिर्फ स्वीट से नहीं होती, कभी कभी एक स्पाइसी स्नैक भी ले आता है मुस्कान सबके चेहरे पर। ये रेसिपी है इजी टू मेक। इसके लिए बेबी कॉर्न को वॉश कर लें और मिक्स करें कॉर्नफ्लोर, बेसिक स्पाइसेस, सॉल्ट एंड डीप फ्राई फॉर एक्स्ट्रा क्रिस्पीनेस। देन वेजीज लाइक गार्लिक, अनियन, रेड एंड येलो बेल पेपर्स सॉटे कर लें till veggies become extra soft। थोड़ी सी टमाटो एंड चिली सॉस, थोड़ा सा सोया सॉस का मैजिक एंड देन ऐड करें बेबी कॉर्न। गार्निश करें स्प्रिंग अनियंस एंड वाइट सेसमे सीड्स के साथ और बन गया परफेक्ट दिवाली स्नैक क्रिस्पी चिली बेबी कॉर्न। स्पाइसी एंड सेलिब्रेशन रेडी, perfect for your Diwali evening or get together. Do share your experience with us and subscribe our channel for more such videos.